इमरान खान से मुलाकातों पर लोग उनको तनकीद का निशाना बना रहे हैं इस पर मदीना बनाना चाहते हैं लेकिन उन्हें इस्लाम की अलिफ भी नहीं पता सिमरान खान साहब के बाकी जितने लोग हैं आपको पता नहीं उनकी क्या हालत है जो इस्लाम का नाम ले रहे हैं उनमें से तो कई एथियस्ट हैं नाम लिए बगैर और बाद रियासत मदीना की कर रहे हैं वो तो उन एथियस्ट को इस्लाम सिखाएं चले हम थोड़ा सख्त लफ्ज इस्तेमाल हो गया कह लेते हैं उनको इस्लाम सिखाएं और प्रैक्टिकली उसको ज्वाइन करें उस जमात को तो फिर हमें कोई इतराज नहीं है लेकिन जब वो पार्टी बनेंगे और उसे करबला के साथ जोड़ रहे हैं गवर्नमेंट के चेंज होने को मुहर्रम के महीने के अंदर तो ये करबला तो कोई पहली दफा पाकिस्तान में हुई है किसी एक प्राइम मिनिस्टर ने भी अपनी मुद्दत पूरी की है तो सारे प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो फिर क्या हुसैन डिक्लेयर हो जाएंगे क्या यार कर रहे हैं अब ये मिसालें इस तरीके से फिट करेंगे तो फिर सारों पे करें मैं इसको गुस्साखी नहीं समझता ये जो अक्सर लोग कहते हैं मिसाल क्यों दे दीजीत दी, की हुसैन की मिसाल देने यार हमने अपने बड़ों की मिसालें देनी है ना मर्तबा तो नहीं कोई क्लेम कर रहा होता मौलाना मौलान फजुलमान साहब भी जब धरना लेके निकले थे तो क्या उस वक्त वो ये नहीं कह रहे थे कि ये करबला बनने जा रही है और ये इमरान यजीद है और हम हम इमाम हुसैन के मानने वाले हैं उस वक्त तो हुसैन वो खुद बने हुए थे आज अगर इमरान खान साहब या तारज मीर साहब को इस तरह की मिसाल दे रहे हैं तो सारे देते हैं ये कोई इतना मैटर नहीं करता इसको ज्यादा उछालना नहीं चाहिए हम ये कहते हैं प्रैक्टिकली फिर आप वो बने ठीक है जिन लोगों की आप मिसालें दे रहे हैं तो इमरान खान साहब मिलने में हार्ज नहीं है लेकिन वो कह रहे है ना जी इंसानों का कारोबार हुआ और जिस तख्त के नीचे हुसैन का खून हो मैं उस पर पे लानत भेजता हूँ ये तुम्हारी जिसको चाहे दे मैं अब क्या करूँ मैं पाकिस्तानी हूँ तबलीग वाले सियासत में नहीं बोलते लेकिन पाकिस्तानी जरूरी है पाकिस्तान की शहरीत रखता हूँ किस तरह इंसानों को खरीदा गया और किस तरह खरीद के एक धोखे से हुकूमत बनाई गई क्या ये अल्लाह के सामने खड़े हो सकते

इदारों की मुदाखलत करवा के उन्होंने अपना चेयरमैन सेनेट जो इस वक्त भी मौजूद है नामजद कराया उस वक्त तारे जमीर साहब क्यों नहीं रो रहे थे वो इतराज करने वाले इतराज कर रहे हैं तो बिल्कुल जैनवन कर रहे हैं तो ये बात आप समझें, वो इस वजह से कह रहे हैं और ये तारे जमीर साहब की मोहब्बत में लोग बात कर रहे हैं लोग तार जमीर साहब को किसी पार्टी के नुमाइंदे के तौर पर नहीं देखना चाहते वो कहते हैं ये कौम के बड़े हैं इनको चाहिए देखें वो अभी तक तो यही था जब नवाज शरीफ साहब की वाइफ फोत हुई उनका जनाजा भी उन्होंने पढ़ाया परवेज साहब की वालदा की डेथ हुई उसमें भी जाते हैं वो हर जगह जाते हैं फिर ऐसी जगहों में भी चले जाते हैं जहां उनको नहीं जाना चाहिए आ, जो मुल्क के डॉन्स हैं कातिल हैं उन लोगों के भी घरों में वो चले जाते हैं दुआएं करवाने के लिए वो एंडोर्स ही कर रहे होते हैं फिर जाके सिर्फ दुआ तक वो उनकी तारीफें करते हैं जाके फिर लोग उनके ऊपर एतराज करते हैं ना इसलिए मेरे भाई हमने तो किसी के साथ इस तरह का वो लेना देना रखा ही नहीं हुआ सीधी सी बात है जरूरत ही नहीं है काम करने की नुकसान होता है हाँ इधर कोई आ जाएगा ठीक है मुलाकात कर लेंगे हमें ना कोई मजबूर करे कि हम इस तरीके से इस तरह का मामला करें तो तारे जमीन साहब के ऊपर जो लोग इतराज कर रहे हैं वो सिर्फ इस वजह से कर रहे हैं और ये तारे जमीत साहब भी इसे पर्सनल ना लें वो उनकी मोहब्बत में कर रहे हैं वो आपको बड़ा मानते हैं अपना वो कहते हैं आप बड़े रहे किसी पार्टी के आप स्पोक्समैन ना बने देखें इस वाक्य के बाद तबलीगी जमात भी कितनी खुल के तबलीगी जमात के लोग तारे जमीर साहब के खिलाफ हुए हैं वो पोस्ट शेयर करवा रहे हैं बार बार मुख्तलि पोस्टें लिख रहे हैं कि जी इसका तबलीगी जमात से कोई ताल्लुक नहीं है इनके पास कोई पोस्ट नहीं है ये नहीं है वो अब उनको मौका मिल गया ये बात करने का किसी कौम में तारे जमीर साहब जैसे बड़ों का होना नेमत से काम नहीं होता कि ऐसे बड़े के जिनको सब लोग इज्जत की निगाह से देखते हो अब इस वाक्य के बाद फिर उनकी जो एक ऑडियो जो है वो लीक हुई हमजा शहबाज के बारे में उसके बाद मुझे बताएं वो किसी नून लीक वाले के पास बड़ा बन के किस मुंह से जाएंगे अगर वो उनको तबलीग करेंगे

ये तो इसी तरीके से है कि कोई नून लीग का बड़ा सानिया साईवाल के ऊपर आके रोजाना लकीर पीटे जिनके अपने दौर में मॉडल टाउन हुई हुई है हाँ उस सूरत में पीट सकता है कि वो कहे के हमारे बड़ों से भी गलती हुई इन्होंने भी गलती की दोनों का एहतसाब होना चाहिए फिर तो बात ठीक है तो ये मसला फिर वहां पे खराब होता है लेकिन इस पूरी सूरत में अगर किसी बड़े से इस तरह की गलती हो ना तो उनकी मीम्स बनाने की बजाय उनकी ट्रोलिंग करने की बजाय पॉजिटिवली एहतराम के दायरे में उनका रद्द किया जाए कि मौलाना आप हमारे बड़े हैं प्लीज आप इस तरह ना करें ये ना करें जिस तरह मैं कभी पॉलिटिक्स पे बोलता हूं मैंने तो आपको पता एक अनबाइस्ड प्लेटफॉर्म है जो चीज गलत जहां पे है जब से मैंने बोलना शुरू किया हुआ तो जो चीज गलत होती है मैं उसे गलत कहता हूं जो ठीक है वो किसी की भी उसे ठीक कहता तो हूं उसके बावजूद नीचे मुझे जो समझाने वाले हैं उनके जो जुमले होते हैं ना उन जुमलों में अल्फाज के चुनाव से पता चल जाता है ये मेरे साथ हमदर्दी में लिख रहा है या मेरे पे गुस्सा निकाल रहा है वो तो पता चल जाता है जब गाली गलोच होगी तो इसका मतलब है वो मेरी सलाह नहीं चाहता और जो कहेंगे अली भाई प्लीज आप पॉलिटिक्स से दूर रहे आप इस गंद में ना ही आए हालांकि खुद भी उस गांध का हिस्सा होते हैं तो हम कभी पॉलिटिक्स में आए ही नहीं है मैंने आपको पहले भी बताया कि हमें कई लोगों ने अप्रोच किया नाम लिए बगैर जब इमरान खान साहब निकाले गए कि आप इमरान खान साहब के बारे में कुछ स्टेटमेंट ऐसी दें उनके खिलाफ हमने नहीं दी वो ये समझ रहे थे कि ये पब्लिक डायनेमिक्स बनाने वाले लोगों में ये भी शामिल है तो चलो ये कर ले जो गलत बात थी उस वक्त भी उनको गलत कहते थे जब वो प्राइम मिनिस्टर थे आज वो नहीं है तो उनकी जो सही बात है उसको आज भी हम एंडोर्स कर रहे हैं कि आपका बयानिया दुरुस्त है सिर्फ गुरुफ का एलिमेंट निकाल दें इधारों के बारे में और ये जो आप स्टेटमेंट देते हैं ना कि नहीं जी मैं फोर्स से मोहब्बत करता हूँ तो फोर्स से मोहब्बत करते हैं तो अपने लोगों को लगाम भी दें कि वो लैंग्वेज इस तरह की रूट इस्तेमाल ना करें बस वही लैंग्वेज रखें जो एहतराम के दायरे में है जो गलतियां उनको हाईलाइट करें जब आप इस तरह की ट्रोलिंग शुरू कर देते हैं फिर पर्सनल किसी को टारगेट कर लेते हैं और गलत जुमले कसते हैं इस है है तो है इस्तेमाल करेंगे वो पावर में है वो तो कभी पावर से निकले ही नहीं है हाँ भाई शाहजेब खानजादा ने बड़ी ऐसी बात की कि पिछले पांच सालों में पांच वजीर आजम चेंज हो चुके हैं आर्मी चीफ एक ही है तो इसलिए फिर जब यह है तो आपने मामला को देखभाल के चलना है आर्मी भी आपकी अपनी है इधारे भी अदलिया भी अपनी है तो इख्त राय जरूर करें लेकिन एक रेड लाइन को क्रॉस ना करें और मैंने यही हालांकि हुकूमत में इस वक्त ये लोग हैं मैंने इनको कहा कि यार आप लोग इमरान खान साहब के खिलाफ जो मुकदमा बना रहे हैं तो कम अज कम इतनी खिलाकी जरूरत करें कल तक तो आप कहते थे वोट को इज्जत दो आज आप कहें ना कि इमरान खान साहब का बयानिया दुरुस्त है सिर्फ गुलूफ का एलिमेंट बीच में से निकल जाए तो स्पोर्ट तो करो ना कैटेगोरिकल डिनाई तो ना करो उनकी बातों का सिर्फ इसलिए कि इस वक्त आप के मजे लूट रहे हैं, तो सर ये भी कोई हुकूमत हमेशा के लिए नहीं है कल को कोई तीसरा बंदा आ जाएगा तो इसलिए आप कोशिश करें तार साहब या इस तरह के जो बड़े लोग हैं जिनकी इज्जत है पब्लिक में जो नैरेटिव बनाने वाले लोग हैं वो अपने आप को बाइस रखें न्यूट्रल कल्स मैं नहीं बोलता वो बदनाम होगा अनबाइस्ड रखें ताकि सब लोग आपकी बात सुने फिर किसी मॉरल ग्राउंड के ऊपर आप खड़े होंगे आप तो बड़े हैं आपको लोगों के काम खींचने चाहिए आपको बताना चाहिए ये नहीं है कि आप जिस पॉलिटिकल लीडर के पास जाके बैठे उसकी तारीफें करनी शुरू कर दे आप गलतियां भी हाईलाइट करें ना ताकि लोगों को यकीन आए कि आप पार्टी नहीं बने हुए और यही मैं साफियों से भी कहूंगा कि आप भी पार्टी ना बने ऐसी ऐसी गलत बातों की भी तावील करते हैं बंदा हैरान हो जाता है कि यार अब ये इतना बड़ा ब्लंडर हुआ है इसका क्या जवाब देंगे उसमें से भी कुछ निकाल लेते हैं बंदा हो बिल्कुल अपोजिट स्टेटमेंट होती हैं दोनों को बयक वक्त वो जस्टिफाई कर लेते हैं बयक वक्त जस्टिफाई करते हैं हर तरह के हालातों वाकत एक जैसे होते हैं वो जस्टिफाई हो जाते हैं क्यों ना हो जब हमारी अदालतें भी फैसलों में यही हरकतें कर रही हो तो जहरा पॉलिटिशियंस ने भी यही कुछ करना है निचले लोगों ने भी ये करना है अलबत् आप सच्चाई के ऊपर खड़े हो यकीन करें आप अगर अकेले भी हैं ना आपकी आवाज अगर सच्चाई के ऊपर मबनी है तो दुनिया आपकी बात सुनेगी जितनी मर्जी मुखालफत दुनिया करे अल्लाह ताला की गैबी मदद आपके साथ आ जाएगी ये रियलिटी है पिछले दिनों हमारे एक बड़े करीबी स्टूडेंट पाकिस्तान के एक बहुत बड़े पॉलिटिकल लीडर जो एक बहुत बड़ी जमात के हेड है उनको मिलने गए बगैर नाम लिए मैं बताऊंगा फिर वो बिल्कुल एक पर्सनल मामला हो जाएगा उनको नहीं पता था कि ये बंदा जो मुझसे मिलने आया ये इंजीनियर साहब का बड़ा पुराना स्टूडेंट है तो कहते मैंने वहां उनसे कुछ डिस्कस किया कि मुल्क को इस तरीके से ऊपर उठाया जा सकता है ये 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 सारी चीजें हैं लेकिन मेरे पास रिसोर्सेज नहीं है मैं अकेला बंदा हूं तो आपकी इतनी बड़ी जमात है आपके बजट्स हैं सब कुछ है तो आप ये काम कर सकते हैं तो उन्होंने आगे से उनको कहा कि मैं आपके साथ एग्री नहीं करता आप अकेले भी बहुत कुछ कर सकते हैं मैं आपको पाकिस्तान में एक बंदे की मिसाल दे सकता हूं उस अकेले बंदे ने पूरा पैराडाइम शिफ्ट कर दिया उनका जी कौन उनका इंजीनियर मिर्जा उसकी कौन सी जमात है उसने कौन से बंदे भर्ती किए हुए एक कैमरा है ना उसके पास तो एक बंदा भी काया कलब कर सकता है किसी नेशन की

अकेला तो बंदा तो कुछ भी कर सकता है अल्लाह की भी मदद आए इखलास के साथ तो तार जमीर साहब से बात शुरू हुई थी मैं वापस आऊँगा, मैं तार जमीर साहब हाफिजाल्ल से रिक्वेस्ट करूँगा कि या तो आप मुकम्मल तौर तो पर कोई पार्टी ज्वाइन कर लें ताकि फिर आपके साथ पार्टी वाली डीलिंग हो लेकिन ये कभी भी ना करें मेरा ये मशवरा नहीं होगा मैं कहता हूं आप अनबाइस्ड रहे ताकि सब लोग आपकी बात सुने वरना तो कोई एक दूसरे के पास बैठने के लिए तैयार ही नहीं होता तो ऐसे बड़े तो कौम के लिए बड़ी नेमत होते हैं और पाकिस्तान में तो इस तरह के बाबों की कमी है इस तरह के बाबे हमें चाहिए जिनको सारे रिस्पेक्ट करते हो अब्दुस्तार ईदी साहब जैसे लोग थे डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब जैसे लोग थे ये वो लोग थे कि अब ये सारे थे थे ही होते जा रहे हैं हाँ। कि जिनको सारे रिस्पेक्ट देते थे